चायणम नमो लोये सव साहुणम एसो पंच नमो कारो सव पावपनासनो मंगलाणंच सवेसी पद्मं हवै मंगलम ओम नमो अरिहंतानम। नमो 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 देवकाड मंत्र हे न्याणा इस नेला को तारा इस महामंत्र का जाप करो भव जल से मिले किनारा। नमो अरियंतारम नमो सीतारम नमो आयरियारम नमो अवचायारम नमो लोये ए सर्वसाफुरं एसो पंच नमो कारो सर्व भाव पनासनो मंगलारं चे सर्वे सिं परमं हवे मंगलम। नमो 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 नवकार मंत्र हे न्यारा इस नीला को तारा इस महामंत्र का जाप करो भव जल से मिले किनारा। नमो अरियंतारम नमो सीतारम नमो आयरियारम नमो अवचायारम नमो लोये ए सर्वसाहुणम एसो पंच नमो कारो सर्व भाव पनासनो मंगलारं चे सर्वे सिं परमं हवे मंगलम। नमो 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 नवकार मंत्र हे न्यारा इस नीला को तारा इस महामंत्र का जाप करो भव जल से मिले किनारा। नमो अरियंतारम नमो सीतारम नमो आयरियारम नमो अवचायारम नमो लोये ए सर्वसाफुणम एसो पंच नमो कारो सर्व भाव पनासनो मंगलारं चे सर्वे सिं परमं हवे मंगलम परमं हवे मंगलम। Jai Janendra. On this holiest of Jain festivals of Parishan and Daslakshan, on behalf of one Jain, we wish you a very warm welcome wherever in the world you are today. This is the second year in which we've had this event online as we continue to fight the COVID pandemic. A pandemic that has seen so many people lose their lives over the last 12 months. We pray that their souls find eternal peace wherever they are today. And on behalf of one Jain, we send our sincerest condolences to their friends and families. Today, we also pray and show our thanks to the health and public sector key workers who work so tirelessly to ensure our protection and our good health. Parishan is a time for reflection, for repentance, and for forgiveness. And in the last year, we've had so many opportunities to think about how our lives impact
the world around us. It has shown us how interdependent this world is and how any of our actions affect all of us, both human and non-human. It's a time for us to think about our treatment of animals, of poverty, and of the environment around us, and how this affects us in so many different ways. So let us all resolve to become more compassionate, to minimize the suffering of other living beings. Let us also be grateful that we are able to celebrate Paryushan in good health and in good spirits. Today, we have messages from so many acharyas and spiritual leaders on this program. And we are also grateful to those who are unable to send messages because of COVID, but sent their blessings and their prayers. Wherever you are today, we hope that you are going to fully participate in Paryushan and thus Lakshan. To help with this, we at One Jain have created a special page on our website with links to activities of so many Jain organizations. You can find them all at onejainuk.org, onejainuk.org. Finally, we pray that your penance is fruitful and that your health continues to be good going forward. From all of us at One Jain, have a blessed Paryushan and thus Lakshan. Jai Jinendra. Namo Aryantam, Namo Siddhanam, Namo Aryanam, Namo Vijayanam, Namo Loya Sabhasavunam, Eswa Panchanam Karam, Sarva Pama Panasana, Mangalanam Chasavesim, Padmam Havai Mangalam. Corona Karno Kapro Samahe, Ghana Padkaru Lene Aro, Tanda Rojgarne Mati Astroto Thai, Anek Lokona Jiv Gaya, साथो साथ धर्म प्रेमी लोगों ने पूजा सामायिक प्रतिक्रमण करवा निराशा उपासना जवाब अड़चणों आवी आ बधु केम बन्यु तेनो विचार ये कर्यो छे जारे जारे असुरी ताकातो पोतानी शक्ति बाहर काढ़वा समर्थ थाय त्यारे मानव जाति सहन करवू ज रह्यु आपनो असंख्य वर्ष प्राचीन जैन धर्म अने तेना सिद्धांतो छेला प्रभु वीर निवाणी ने आपने भूल्या धर्म ध्यान ने बदले धंधा ने मननी शांति ना बदले मोबाइल ने वड़ गया तथा खावा पीवानी टेवो सुधारवानी जगह टीवी सामे गोठवाया आज्ञा ने भूल्या ने स्वच्छंदी बन्या आ बीमारी पूरा विश्व में पहुंची मन लागे छे आपने ज आपनु नुकसान करवा बैठा હવે સમય ચેતવાનો સાંભળવાનો ને સમજવાનો છે જો તારશે બચાવશે કે ઉગારશે તો તે ધર્મ જ ધર્મને રસ્તે જવાથી શક્ય બનશે અશુભ ભાવો અસુરી તાકાતોને મહામારીને રોકવા વૈજ્ઞાનિક ઉપાયો તો ઘણા થશે પરંતુ ધર્મનું શરણ એ જ છેલ્લું હથિયાર બનશે આપણા ધર્મના મૂળભૂત સિદ્ધાંતો અપનાવી જેમ કે પાણી ઉકાળીને પીવાનું રાત્રિ ભોજનનો ત્યાગ અભક્ષ ન ખાવું એ આપણા જ્ઞાની ભગવંતોની હજારો વર્ષ પહેલાંની કહેલી વાણી છે તેને આપણે અનુસરવી જ રહી આજનો સમય અનેક પડકારોથી ભરેલો છે નવયુવાન અને યુવતીઓ અને બાળકોને આપણા અમૂલ્ય વારસાની ધરોહરની અને જૈન ધર્મની મહાનતાની જાણકારી આપવી ખૂબ જ જરૂરી છે જો અહીં ચૂકી ગયા તો તેઓ રસ્તો ભટકાઈ જતા વાર નહીં લાગે તેઓ સમજદાર છે ઉચ્ચ અભ્યાસ કરેલા છે અને સારું નરસું સમજી શકે છે
તેઓને ફક્ત આંગળી છીનવાની જરૂરત છે. શ્રી વિનોદભાઈ કપાસી તથા સર્વ વિદેશમાં વસતા ધર્મનુરાગીઓને અમારા ધર્મલાભ અને આશીર્વાદ છે. गुरुदेव, यूके ऑर्गेनाइजेशन ने आगामी पर्यूषण पर्व में विधिवत हम पर्यूषण संपन्न कर सकें, इसके लिए आपका निर्देश और आशीर्वाद चाहा है. कृपया आप हमें निर्देशित करें. ओ देखिए, वर्तमान का ये जो दौर है बड़ा विषम दौर है. पूरा विश्व महामारी से जूझ रहा है. इस महामारी के चपेट में हर वर्ग के लोग आए. समाज ने बहुतों को खोया है और बहुत कुछ खोया है. इस महामारी के दौर ने पूरी की पूरी मानव जाति को हिला दिया. ऐसे विषम दौर में सब बातें प्रभावित हुई और हम लोगों का धर्म ध्यान भी प्रभावित हुआ. आम दिनों में जिस तरह से धर्म ध्यान किया जाता था, विगत वर्ष से उन सब में विराम जैसा लग गया. निश्चित ऐसी घड़ी में लोगों का मन अंदर से कचोटता होगा, लेकिन मेरा मानना है हमारे अंदर अगर निष्ठा जीवित है तो हमारे धर्म को हमसे कोई दूर नहीं कर सकता. और हमने उसी धर्म निष्ठा के बदौलत इस विषम परिस्थिति में भी अपना धर्म ध्यान जारी रखा. हमारा धर्म ध्यान नहीं छूटा, केवल धर्म ध्यान का तरीका छूटा. और टेक्नोलॉजी के इस दौर में ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा आलंबन मिला और लोगों ने इस स्थिति में भी अपने धर्म ध्यान को बरकरार रख करके चला. आगे भी हमें इसी तरह से रख करके चलना चाहिए. जहाँ जैसी अपेक्षित सावधानियाँ हैं वो हमें बरतना चाहिए. मैं एक ही बात जानता हूँ, हम पिछले अतीत के इतिहास को पलट कर देखते हैं तो पिछली शताब्दियों में अनेक बार वैश्विक स्तर पर महामारियाँ आई, महामारी आई और चले गई. मानवता आज भी सुरक्षित है, हमें उसे सुरक्षित रखना चाहिए. हमारी दृष्टि उसकी तरफ होना चाहिए. ये तो एक काल का प्रभाव है और इस काल के प्रभाव में हर कोई चपेट में आता है. ऐसी घड़ी में जिन परिवारों के सदस्यों ने अपनों को खोया है, मैं उन परिवारों को आशीर्वाद देता हूँ कि वे अपने मन में संबल बना के रखें, इसे होनहार मान करके स्वीकार करें. ये चीज़ें हमारे हाथ में नहीं हैं और जो बचा उसे बचाएं. और इस बात को लेकर अपने मन में किसी भी प्रकार का भय या दुख उत्पन्न न होने दें, शोक उत्पन्न न होने दें. ये शरीर उत्पन्न होता है, शरीर नष्ट होता है. आत्मा की न तो उत्पत्ति हुई है न नष्ट होगी. वो अजर अमर अविनाशी तत्व है. हमारी दृष्टि आत्म तत्व पर होनी चाहिए, देह पर नहीं. इस उक्ति को बार बार चरितार्थ करना चाहिए. न मे मृत्यु कुतो व्याधि, न मे मृत्यु कुतो भीति, न मे व्याधि कुतो व्यथा. ना हम बालो न वृद्धो हम न युवे तानी पुद्गले. मैं मृत्यु रूप नहीं हूँ तो मुझे डर कैसा, जब मुझे व्याधि ही नहीं तो दुख कैसा. न मैं बाल हूँ, न वृद्ध हूँ, न युवा हूँ. ये तो तन की परिणतियाँ हैं, हुई और चले गई. मैं तो यही कहूँगा कि हर कोई भावना भाए कि ये महामारी जल्दी जाए. नित्य ये भावना भाए ये वैश्विक महामारी शीघ्र समाप्त हो. और साथ ही साथ ये भी भावना भाए कि जो लोग इस महामारी के चपेट में आए हैं उनको इस दुख को सहने की ताकत मिले, शक्ति मिले, सामर्थ्य मिले. इस वर्ष के
पर्युषण पर्व में हर किसी को ये भावना जरूर भानी चाहिए, विश्व मंगल की भावना, मंगल भावना के रूप में भी आप लोग भा सकते हैं। पूरे वातावरण में जब हम सकारात्मकता का विस्तार करते हैं तो उसका बहुत अच्छा परिणाम होगा। इस संदर्भ में एक बात मैं पूरी समाज के लोगों से कहूँगा, मुझे बड़ी प्रसन्नता है, यूके में जो जैन संगठन है बहुत अच्छा काम कर रहा है और पूरे के पूरे यूके और उससे बाहर के कई देशों के साथ संबद्ध होकर धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक वातावरण को बनाए रखने का एक अच्छा प्रयास कर रहा है। मैं उस पूरे के पूरे संगठन से जुड़े लोगों को आशीर्वाद देता हूँ और ये कहूँगा कि अपने संगठन को बनाए रखिए, संगठन में ही शक्ति है। आज बहुत मुट्ठी भर लोग हैं, आज का समय आपस में उलझने का समय नहीं है, आज का समय एकजुट होकर के रहने का है, एकजुट होकर के रहने का है। मैं मानता हूँ कि सब पंथ एक नहीं हो सकते, क्योंकि सबकी अपनी अपनी आस्थाएं हैं, भावनाएं हैं, वो अपने अपने अनुसार चलेंगे और संभवतः ये बात व्यवहारिक भी नहीं कि सब पंथ को एक कर दिया जाए, होगा भी नहीं। पर पंथ भले एक ना हो, पंथी सब एक जरूर हो सकते हैं और हमें वही प्रयास करना चाहिए। सब पंथी एक होकर के जिए। हम दिगंबर, श्वेतांबर, मूर्ति पूजक, स्थानकवासी, तेरा पंथी या इधर तेरा पंथी, बीच पंथी जो भी हैं, अपने मंदिर, उपासरे या पूजा स्थल के भीतर है। बाहर यदि हम कुछ हैं तो केवल जैन हैं, ये मानसिकता हूँ। हम केवल जैन हैं ये मानसिकता हूँ, और इस मानसिकता के साथ जीने की आज समाज को आवश्यकता है। हमें, हमारे सामने बहुत सारी चुनौतियाँ हैं, अपनी शक्ति को उन चुनौतियों के समाधान के लिए लगानी चाहिए। आज दुर्भाग्य है कि लोग अपनी शक्ति आपस में ही उलझ करके ख़त्म कर रहे हैं। हमें अपनी सारी शक्ति को रचनात्मक दिशा देनी चाहिए और उस अनुरूप काम करना चाहिए। सब अलग अलग तरीके से रहे, कोई दिक्कत नहीं, आपस में खींचातानी ना हो। बीना में सात तार होते हैं और सातों तार अलग अलग होते हैं। अगर एक तार रहे तो तान पूरा होगा, बीना नहीं। सात तार हैं, सातों तार अलग अलग हैं, लेकिन उन तारों के अलग अलग रहने के बावजूद उनमें इंटरनल एडजस्टमेंट होता है। जब कभी उन पर उंगलियां चलाई जाती है तो वे सब अपना समवेत स्वर छोड़ते हैं। बस मैं ऐसे मौके पर समाज को यही संदेश देना चाहूँगा कि समाज में संगठन की बिना बस्ती रहे, तार अलग अलग रहे, स्वर एक रहे, आपस में टकराव नहीं, आपस में बिखराव नहीं। और आप लोग तो सात समुंदर पार रहकर धर्म के अनुपालन के साथ धर्म की प्रभावना का कार्य कर रहे हैं। आपके ऊपर तो दोहरी जिम्मेदारी है और एक चुनौती भी। मैं अपेक्षा रखूंगा आप लोग न केवल स्वयं धर्म को धारण करें अपितु जैन धर्म की मूलभूत बातों को जन जन तक पहुंचाने के अभियान में जुड़े और इसकी शुरुआत अपने घर से करें, अपनी भावी पीढ़ी के हृदय में जैनत्व के प्रति निष्ठा जगाएं और इस तरह विस्तार दें कि जैन धर्म जन धर्म बन सके। ये प्रयास हो, लोगों के जीवन में भावनात्मक परिवर्तन आए। भावना योग इसका एक बहुत अच्छा उपाय है। आज इस वैश्विक महामारी के दौर से अपने आप को मुक्त करने के लिए मंगल भावना भाएं, ये भी हम सबके जीवन में बहुत कल्याणकारी होगा। पुनः इसी आशा और विश्वास के साथ मैं सबको आशीर्वाद देता हूँ कि आपकी धार्मिक भावना उत्तरोत्तर वृद्धिंगत हो और सब लोग अपने जीवन का कल्याण कर सके। ओम शांति।
नमो थुणं श्रमणस्य भगवो महावीरस्य। श्रमण भगवान महावीर स्वामी नु शासन जयवंतु वर्तो पांचमा आराना छेड़ा सुधी एटले 21,000 वर्ष सुधी आ जैन शासन जयवंतु छे। हजी 2500 वर्ष पसार थया छे। काळ विचित्र छे छता पण शुभे यथाशक्ति प्रयत्निय लंडन नी वन जैन संस्था जे प्रयत्नशील छे के जैनो एक बने। भगवान महावीर ना आगमो मा ठाणांग सूत्र मा पण दसमा स्थान नी अंदर बतावेल छे रठ धमे एक राष्ट्र धर्म। जो राष्ट्र सुरक्षित हशे तो धर्म सुरक्षित रहेशे। एटले विचार भेद संप्रदाय भेद आ बधाने सौ सौनी जग्याए राखी अने आपणे सवे जे जे विचारोनो समन्वय होय एमां एक बनीने आपणो अवाज उभो करवानी जरूर छे। कारण के आपणे धर्मनी सुरक्षा करवी छे तो एना माटे जैनोए एक थवू ए पण अति जरूरी छे। लंडन ની અંદર વન જૈન જે પ્રયત્નશીલ છે એ ખરેખર અનુમોદનીય છે અને આવા જ એક બનવા માટે એકી રીતિ એકી નીતિ એકી આવાજ જગમગ ચમકે જૈન સમાજ આવો જ્યારે આપણો ભાવ પ્રગટે અને એ ભાવ માટે મૈત્રી ભાવ પર્વાદિરાજ પર્યુષણ પર્વ એટલે મૈત્રી ભાવની સાધના। एक जीव साथे ज्यां सुधी वेर झेर हशे त्यां सुधी कोई नो मोक्ष थयो नथी अने थवानो नथी। तो चित्रभानु जीए जे चार भावनाना सुंदर भावो आ गीतमां रजू कर्या छे ए मैत्री प्रमोद कारुण्य अने माध्यस्थ भाव ए आपणने ए शीख आपे छे के तमारी जातने जोता शीखो तमारा दोष ने धोता शीखो तमारा पाप ऊपर रोता शीखो धर्म मा भाव ने जोड़ता शीखो। तो आवो अवसर जे आपने प्राप्त थयो छे मनुष्य बहुवा तो सवंसरी नी आराधना करता सर्व जीवो ने आपने खामे मी सवे जीवा एमा स्थानकवासी होय दिगंबर होय तेरापंथी होय देरावासी होय સર્વને ક્ષમાવીએ છીએ તો એ જ ભગવાનનો શ્યાદવાદ છે। અપેક્ષાવાદ અનેકાંતવાદ ક્યાંય પકડ નહીં। માત્ર તમે એંગલનો વિચાર કરો એટલે લેવલનો આપણે માત્ર લેબલનો વિચાર કરીએ છીએ પણ જૈનો જ્યારે ઓનલી ફોર માત્ર લેવલનો વિચાર કરશે એટલે રાગદ્વેષ છૂટી જશે મૈત્રી ભાવ આવશે અને જૈન શાસન ચમકતું બનશે। બસ આવી ભાવનામાં જશુભાઈ વગેરે જે સભ્યો આ જહેમત ઉઠાવી રહ્યા છે એ અનુમોદ્ય છે અને સૌ કોઈ એક બને સૌ કોઈ નેક બને અને માત્ર લેવલ માટે નહીં પણ લેવલ માટે કામ કરશે તો જૈન શાસન જૈવંતુ છે બની રહેશે અને સદાને માટે ચમકતું રહેશે એ જ મંગલ ભાવના જૈનમ જૈતિ શાસન। ઓમ શાસનપતિ ભગવાનને વંદન કરી અને આપ સર્વેને જય જિનેન્દ્ર। પ્રથમ હું ખૂબ જ હર્ષપૂર્વક વન જૈન માટે મારા ભાવો વ્યક્ત કરું છું। પંચમ કાળમાં પણ ચોથા આરા જેવા કાર્યનું નિર્માણ થઈ રહ્યું છે। ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ જૈનોલોજીના પ્રયાસથી યુકેની 30 જૈન સંસ્થાઓ ભેગી થઈ અને વન જૈનનું નિર્માણ થયું। યુકેમાં રહેલા જૈન સમુદાયનો સુર મજબૂત બને
એ આની પાછળનો હેતુ છે. આના અનુસંધાને જૈન તથા જૈન ધર્મીઓની રજૂઆત ગવર્મેન્ટ અને ઇન્ટરફેથમાં સંયુક્ત રીતે કરવામાં આવશે. આ ઉપરાંત યુકેના 65,000 જૈનોને જૈન ધર્મી તરીકેની માન્યતા યુકેની વસ્તી ગણતરીમાં મળે તેની ઝુંબેશ શરૂ કરવામાં આવી છે. જૈન હેલ્થ ઇનિશિયેટિવ નીચે કોવિડ રસીકરણનો પ્રોગ્રામ કરેલ છે. જૈન સંસ્થાઓના સંયુક્ત પ્રોગ્રામો ગોઠવવામાં આવી રહ્યા છે. ગયા વર્ષે કરેલો પર્યુષણ અને 10 લક્ષણાનો પ્રોગ્રામ ઘણો બધો સફળ રહ્યો, તેમ આ વર્ષે પણ તેની ઉજવણી સંયુક્તપણે થઈ રહી છે. અન્ય દેશોના જૈનો પણ આ ઉજવણીમાં સામેલ થઈ રહ્યા છે, એ તો ખરેખર આશ્ચર્યની વાત છે. આવો વિકટ કાર્ય પણ પાર પડી રહ્યો છે તો મને એમ લાગે છે કે આટલા સુંદર રીતે આ કાર્ય આગળ વધી રહ્યું છે તો આની અસર ખૂબ જ વ્યાપકપણે પણ થશે. કોવિડ મહામારીમાં જૈનોએ ઘણું સહન કર્યું અને એ છતાં જૈન કોમે ગરીબોને મોટે પાયે મદદ કરી છે. વન જૈનની આ કાર્યવાહી માટે જેટલા અભિનંદન આપીએ તેટલા ઓછા પડે. આટલી વાત કર્યા પછી હવે પર્યુષણ પર્વ વિશે હું બે શબ્દ કહીશ કે પર્યુષણ પર્વનો પ્રાણ ક્ષમાપના છે. ભગવાન મહાવીરે દીક્ષા લીધા પછી અનેક ઉપસર્ગો અને પરિષયો સહન કર્યા. પોતાનામાં પ્રતિકાર કરવાની શક્તિ હોવા છતાં સહન કરી લીધું અને ઉપસર્ગ પરિષય આપનાર પ્રત્યે ક્ષમા રાખી. આ રીતે તેમણે પોતાના જીવન ઉપરથી લોકોને બોધ આપ્યો કે ક્ષમા ધારણ કરવાથી વેર ઝેર નાશ પામે છે અને મૈત્રીભાવનો વિકાસ થાય છે, કર્મના બંધનો ઓછા થાય છે અને સત્તામાં રહેલા કર્મોની નિંદ્રા થાય છે. જૈન દર્શનમાં આખા વર્ષ દરમિયાન ધર્મની આરાધના અનેક રીતે થાય છે અને તેમાં પણ પર્યુષણ પર્વની આરાધના મુખ્ય છે અને તેમાં પણ સંવત્સરીનો દિવસ એ સૌથી મહત્વનો છે. સંવત્સરીના દિવસે વાર્ષિક પ્રતિક્રમણ કરી આખા વર્ષ દરમિયાન કરેલા પાપોનું પ્રાયશ્ચિત કરવાનું અને જે જે જીવોને ડૂબાવ્યા હોય તેની ક્ષમા યાચના કરવાની. તો સંવત્સરીના દિવસે બારસા સૂત્રનું વાંચન થાય છે. તે વાંચનના અંતે કહેવામાં આવે છે કે ઉવસમ સારમ કુષામણમ, એટલે કે ઉપસમ એટલે ક્ષમા, એ જીવનનો સાર છે, પ્રાણ છે. અહીં શિષ્ય પ્રશ્ન કરે છે, સે કિમ હું બનતે, ગુરુ મહારાજ આમ આપ શા માટે કહો છો? ગુરુ મહારાજ જવાબ આપે છે કે જો ઉવ સમય તસ અથી આરાહણા અને જો ઉવ સમય તસ નથી આરાહણા, જે ઉપશમાવે છે તેને આરાધના છે, એટલે કે પોતાના ક્રોધને ઉપશમાવે છે, ક્ષમા આપે છે તેને આરાધના છે, અને જે ઉપશમાવતો નથી તેને આરાધના નથી. ક્ષમાપનાનો એક સૂત્ર છે કે ખામે મી સૌવ જીવે સવ્ય જીવા ખમંતુ મે મિત્તી મે સૌવ ભૂયેશુ વેરમ મજ્જના કેણઈ, એટલે કે સર્વ જીવોને હું ખમાવું છું, સર્વ જીવો મને ખમાવો, મને સર્વ જીવો પ્રત્યે મૈત્રી છે, મને કોઈ પ્રત્યે વેર નથી. તો વિશ્વ મૈત્રીના મહેલનું પ્રવેશ દ્વાર છે ક્ષમા. સામેવાળી વ્યક્તિ ક્ષમા ન આપે તો પણ
આપણે ક્ષમા માગી અને હળવા થઈ જવું. કેમ કે પરમ કૃપાળુ દેવ કહે છે કે ક્ષમા એ મોક્ષનો ભવ્ય દરવાજો છે. બસ તો આટલી વાત પર્યુષણ પર્વ નિમિત્તે કહી, અને એક છેલ્લે હજી બીજી એક વાત કરી દઉં કે પર્યુષણ અને દસ લક્ષણોની આરાધના પછી સમગ્રપણે આખા વિશ્વની બધી જૈન કોમો જીવદયા માટે મોટી રકમ દાનમાં આપતા હોય છે, અને એ ખરેખર ઘણી મોટી વાત છે. બસ તો હવે આટલી વાત કરી અને આપ સર્વેને ઈચ્છામિ દુગ્ધમ. मोक्ष मार्गस्य नेतारं भेतारं कर्म भूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्वानां वन्दे तद्गुणलब्धये वन्दे तद्गुणलब्धये. पूरा देश और दुनिया आज के समय में कोरोना महामारी के दौर से गुजर रही है, और वर्तमान में यह पर्युषण और दस लक्षण पर्व भी हमें ऑनलाइन ही मनाना पड़ रहा है. बहुत सारे लोग खेदखिन्न हो रहे होंगे, दुखी हो रहे होंगे कि हमें दर्शन नसीब नहीं हो रहे हैं. बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि हम देरासर नहीं जा पा रहे हैं. लेकिन बंधुओं, हमारा जैन दर्शन बाहर के परमात्मा नहीं, अंदर के परमात्मा के दर्शन करने की बात कहता है. बाहर में यदि दर्शन नहीं हो पा रहे हैं तो ज्यादा विकल्प करने की जरूरत नहीं है, अंदर के परमात्मा को देखिए. जैन धर्म बाहर में देखने का नहीं, अंदर में देखने का नाम है. पर्युषण का अर्थ भी यही है, सब ओर से सिमट कर अपने अंदर में आ जाना. दस लक्षण पर्व भी यही बतलाता है कि हमें मुक्त होना है, कषायों से मुक्त होना है, विभाव भाव से मुक्त होना है, विकारों से मुक्त होना है. क्रोध नहीं हो, मान नहीं हो, मायाचार नहीं हो, छल कपट नहीं हो, लोभ लालच नहीं हो. ये विकृतियां जिसने मानव के हृदय में घर किया हुआ है, ये विकृतियां हमसे दूर हो जाए, इसके लिए पर्व है. हमारे ये महापर्व का अवसर एक प्रकार की यूनिवर्सिटीज है. लेकिन बंधुओं ध्यान देना, मैं ये कहना चाहता हूं, मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं इस ओर कि पूरे दुनिया भर में कोई ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है जिस यूनिवर्सिटी में यह सिखाया जाता हो कि क्रोध नहीं करना चाहिए, जिस यूनिवर्सिटी में ये सिखाया जाता हो कि मान नहीं करना चाहिए, जहां ये सिखाया जाता हो कि मायाचार नहीं करना चाहिए, जहां ये सिखाया जाता हो कि किसी को धोखा नहीं देना. धोखेबाज किसी को पसंद नहीं है, मायाचारी व्यक्ति किसी को पसंद नहीं है, लोभ लालच करने वाले किसी को पसंद नहीं है, गुस्सा करने वाले किसी को पसंद नहीं है. आपको यदि अपने घर में कोई सर्वेंट रखना है, आपको यदि अपने ऑफिस में कोई कर्मचारी रखना है, गुस्से वाला नहीं चलेगा, मायाचारी व्यक्ति नहीं चलेगा, छल कपट करने वाला, लोभ लालच करने वाला नहीं चलेगा व्यक्ति. हमें पसंद नहीं है ऐसे व्यक्ति. लेकिन कौन सिखा रहा है? MBA की पढ़ाई में क्या ये सिखाया जाता है? क्या मेडिकल की पढ़ाई में ये बातें सिखाई जाती है? क्या इंजीनियरिंग की पढ़ाई में ये बातें सिखाई जाती है? पर्युषण और दस लक्षण पर्वों के माध्यम से मानवता सिखाई जाती है, जीवन जीने की कला सिखाई जाती है. हम सीखें जीवन जीने की कला. हम यदि मंदिर नहीं आ पा रहे हैं तो ऑनलाइन माध्यम से देखें, कोई फर्क नहीं पड़ता है. जैन दर्शन परिणामों के फल की बात करता है. जैन दर्शन यह कहता है क्रिया की तुलना में परिणामों का ज्यादा फल लगता है. आप परिणाम संभालिए, आप व्रत कीजिए, उपवास कीजिए, आयंबिल कीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन परिणामों को संभालिए. भाव संभल गए तो सब कुछ संभल गया. परिणाम किसी के लिए भी बिगाड़िए, भाव किसी के लिए भी बिगाड़िए, भव तो अपना ही बिगड़ेगा. भाव सुधरने चाहिए, परिणाम सुधरने चाहिए. क्रियाओं के साथ साथ परिणाम सुधरें, और परिणामों के साथ साथ अभिप्राय सुधरे. हमारा जैन दर्शन अभिप्राय बदलने का नाम है. जैन दर्शन दृष्टिकोण बदलने का नाम है. दृष्टि बदल जाती है, सोच बदल जाती है, चिंतन बदल जाता है, पदार्थों को देखने का नजरिया बदल जाता है, एंगल बदल जाता है. जीवन में चिंतन की धारा को आमूलचूल परिवर्तित कर देवे, उसका नाम जैन दर्शन है. भगवान महावीर स्वामी ने सोच बदलने की बात कही.
भगवान महावीर स्वामी ने अनेकांत और स्यादवाद जैसे ऐसे सिद्धांत दिए हमारे को, जिन सिद्धांतों को जीवन में उतार लिया जाए पूरे विश्व में शांति का साम्राज्य फैल जाए, संपूर्ण विश्व में शांति हो सकती है। जैन सिद्धांतों को जीवन में उतार करके ही संपूर्ण विश्व में शांति हो सकती है। इन सिद्धांतों को उतारने की जरूरत है, लेकिन उतारने के पहले समझने की जरूरत है ये क्या कहते हैं सिद्धांत, क्या है जैन सिद्धांत, क्या है भगवान महावीर स्वामी की वाणी का तत्व, क्या है भगवान महावीर स्वामी की वाणी का मूल प्रतिपाद्य, क्या होता है अनेकांत, क्या होता है स्यादवाद, क्या होती है अहिंसा, क्या होते हैं व्रत, गहराई से समझने की जरूरत है। आज पूरा विश्व जिस आतंकवाद के बारूद के ढेर के ऊपर टिका हुआ है, गहराई से विचार करना, आज जरूरत है भगवान महावीर स्वामी की अहिंसा की, आज जरूरत है हमारे को देखने का नजरिया बदल देने की। कोरोना महामारी को भी यदि जीतना है तो व्रतों से जीता जा सकता है, अपने आप को समेट कर जीता जा सकता है। जैन दर्शन तो पुराने समय से ही, प्राचीन काल से ही यह बात कहता रहा है, डिस्टेंस मेंटेन करके चलिए, कम बोलिए, बार बार में हाथ धोइए, बिना छना पानी उपयोग में मत लीजिए, बाजार की वस्तुओं का ज्यादा सेवन मत कीजिए, अपने खान पान को सुधारिए, मर्यादित खान पान रखिए। खान पान ही नहीं, जो परिणाम, विचार, श्रद्धा, मान्यता, अभिप्राय सब कुछ बदलने की बात करता है वो है जैन शासन, वो है जैन दर्शन। मैं आप सभी लोगों को, सभी साधर्मियों को इस प्रसंग पर, इस पर्युषण और दस लक्षण पर्व, ये जो कंबाइंड रूप से मनाया जा रहा है वन जैन यूके ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से, मैं आप सभी को साधुवाद देना चाहता हूँ, बधाई देना चाहता हूँ, और मैं कहना चाहता हूँ सभी श्रोताओं से, सभी आत्मार्थियों से, कि जैन सिद्धांतों को जीवन में उतारना है हमारे को, तभी सच्ची शांति हो सकती है, तभी कोरोना पर विजय प्राप्त की जा सकती है, तभी अपना आत्मकल्याण किया जा सकता है, तभी सुखी हुआ जा सकता है। जो घर घर में डिप्रेशन दिखाई देता है, उस डिप्रेशन को दूर करने का भी एकमात्र यही उपाय है जैन तत्व ज्ञान, जैनवाणी, वस्तु स्वरूप का विचार। समझिए, जानिए, स्वीकार कीजिए। इस आयोजन के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत साधुवाद। जय जिनेन्द्र, जय महावीर। आहा केव भाग्य जाग्यु वीर ना चरणो मड़िया, रोग शोक दरिद्र सगला जेह थी दूरे टल्या। आहा केव भाग्य जाग्यु वीर ना चरणो मड़िया, रोग शोक दारिद्र सगड़ा जे हथी दूरे टड़ा। वीर ना चरणों मर्या, महावीर ना चरणों मर्या, चरणों मर्या। फेरो फर्यो छे दुर्गति नो शुभ गति तरफेण मा, तरफेण मा। फेरो फर्यो छे दुर्गति नो शुभ गति तरफेण मा, अल्पकाले मोक्ष पामी विचरशु आनंद मा। आहा केव भाग्य जाग्यु वीर ना चरणो मर्या, रोग शोक दारिद्र सगड़ा जे हती दूरे टड़ा। जेमना तपनो महिमाना करी शकेश क्रेश भी, शक्रेश भी। जेमना तपनो महिमाना
करी शकेश क्रेश भी ते मने हो स्तव शुबारक शक्ति नो जालेश नहीं आहा केवु भाग्य जाग्यु वीर ना चरणो मर्या रोग शोक दारिद्र सगरा जीवती दूरे टर्या काम धेनु काम कुंभ चिंता मणि प्रभु तू मर्यो प्रभु तू मर्यो काम धेनु काम कुंभ चिंता मणि प्रभु तू मर्यो आज मारे आंगणे श्री वीर कल्पतरु फर्यो आहा केवु भाग्य जाग्यु वीर ना चरणो मर्या रोग शोक दारिद्र सगरा जेहती दूरे टर्या लब्धिना भंडार वाला वीर पीर जपता थया जपता थया लब्धिना भंडार वाला वीर पीर जपता थया गौतम श्री मोक्ष धामी ए प्रभु निखरी दया आहा केवु भाग्य जाग्यु वीर ना चरणो मर्या रोग शोक दारिद्र सगरा जेहती दूरे टर्या वीर ना चरणो मर्या महावीर ना चरणो मर्या चरणो मर्या रोग शोक दारिद्र सगड़ा जेहती दूरे टर्या वीर ना चरणो मर्या महावीर ना चरणो मर्या महावीर ना चरणो मर्या शिवमस्तु सर्व जगता परहित निरता भवन्तु भूतगणा दोषा प्रयान्तु नाशम् सर्वत्र सुखी भवतु लोका सर्वमंगलमांगल्यं सर्वकल्याणकारणं प्रधानं सर्वधर्माणं जैनं जयति शासनं जैनं जयति शासनं